रमशद भाई को एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। आई होप सभी बढ़िया होंगे। तो आज आ चुके हैं अपने बुलडोजर के पास। तो ये बुलडोजर खड़ा हुआ है, लेकिन इसका आगे का टायर पंचर हो गया है, तो इसको अभी निकालेंगे। तो पहले इसको हटा लेते हैं कपड़े को। कपड़ा हटा दिया है, अब अच्छे से सफाई तो रखी है, पहले ही धुल रखा है। तो इसका पंचर निकालते हैं, फिर देखेंगे। इसको बाहर भी लेके चलेंगे। तो पहले इसका पंचर लगा लेते हैं, उसके बाद मिलते हैं। ये देखो, तो रात में तगड़ा लगेगा सिस्टम। तो रात में दिखाएंगे किसी दिन। अभी बूफर चल रहे हैं और ऊपर की वायरिंग करेंगे। ये उड़ट आई थी तब वायरिंग तोड़ दी थी पूरी, तो वापस से करेंगे सबकी वायरिंग। मान नहीं रहा है, ऊपर बैठा है, उतर नहीं रहा है। तो चलाते हैं, ट्रैक्टर लेके चलेंगे। अभी पंचर निकाल दिया है इसका, अब घुमाते हैं इसको। तो दोस्तों, बुलडोजर के लिए लिया है ये। आप सभी जानते होंगे ये क्या चीज़ है। ये है टर्बो। तो इसको देखेंगे 735 में लगाएंगे, और अपने बुलडोजर में तो लगा ही रहेगा। तो अभी आपको इसको बाइक में लगा के दिखाते हैं कि कैसी आवाज़ करता है बाइक में। तो ये रही अपनी पुरानी बाइक। तो इसमें लगा के दिखाते हैं आपको। करते हैं स्टार्ट। तो इसको ऐसे पकड़ के रखना पड़ेगा। तो इसमें बाइक में ऐसी आवाज़ करता है ये। वाली ओल्ड बाइक है, तो इसमें थोड़ा साइलेंसर फुट रहे हैं, इसलिए आवाज़ कम दे रहा है। और अब देखते हैं अपने 735 में, स्कॉर्पियो में 735 में देखते हैं 50,000 रुपये का खर्चा मात्र 200 रुपये में। तब इसको लगाते हैं, लगेगा इसे। इसको साइलेंसर के अंदर लगा दो और बिल्कुल टर्बो की आवाज़ निकलेगा। इसको लगा रहे, अच्छी तरह टाइट कर देते हैं, बहुत तगड़ा है। लगाकर कंप्लीट करते हैं। तो हो गया है बिल्कुल टाइट, अब नहीं निकलेगा ये। इसका साइलेंसर हिल रहा है। तो अब करते हैं इसको स्टार्ट। पहले इसकी बैटरी लगाते हैं। तो आओ, चलो बैटरी पीछे कार की बैटरी को लगाते हैं, इसकी बैटरी चलते हैं, इसको चालू करते हैं। कर दे स्टार्ट। खतरनाक साउंड दे रहा है, एक नंबर। बहुत तगड़ा लग रहा है।
एक बार और। हाँ तो टोचन लगाने के लिए बोल रहा है ये अपना ब्रदर, एक बार और टोचन लगा दे। देखते हैं दोस्तों, अगर टोचन भी लगा देंगे। विकास, विकास, ये पहले न्यू लगा दो, सीधा लगा दे। सीधा लगा था। अभी एकदम से मैंने हाथ लगा दिया तो इसका साइलेंसर बहुत गर्म हो रखा है। ये देखो, ये हाथ काला हो गया है बिल्कुल। तब इसको खोल लेते हैं और बुलडोजर में लगा लेते हैं। अब लेकर चलते चलो अब बहुत तगड़ा है। तो ये इसको रखते हैं अंदर, करते हैं बुलडोजर को भी स्टार्ट। तो पहले ये टर्बो का लगा के दिखाते हैं आपको। इसको कैसे लगाते हैं, इसको इसके अंदर सेम ऐसे किसी लगा देते हैं, इसको नीचे रखते हैं और बिल्कुल लगा दिए ऐसे। को कस लेते हैं अच्छे से। फिर लेकर चलेंगे बुलडोजर को नीचे। तो लगा दिया है, दिखाते हैं आपको, इसकी भी आवाज़ सुनाते हैं। इसमें थोड़ा तगड़ा दे रहा है साउंड। तो नीचे उतार दे, इसमें ग्रेसिंग कर देते हैं आज। इसमें बिल्कुल भी ग्रेस नहीं किया है टायरों में। साउंड कैसा दे रहा है सभी कमेंट करे जल्दी, बहुत तगड़ा लग रहा है। सात सौ 35 और अपना बुलडोजर किंग। यहाँ पे लगा दे इस तरफ, इसकी तरह टायर घुमा दे बिल्कुल सेम, दोनों को बराबर रख दे। अबे इसके टायर के ऊपर चढ़ा दे इसको। खतरनाक माहौल बन गया है। 735 और अपना बुलडोजर किंग। ग्रेस देने के लिए इसमें ग्रेस भरते हैं आज, ग्रेस करने के लिए ये मशीन है। अब इसके लिए डिब्बा ग्रेस का, इससे काम नहीं होगा। देखते हैं, आगे वाले टायर में दे देंगे, फिर बाद में दे देंगे।
पहले इसमें ग्रेस भर लेते हैं हाथों से, फिर अपने बुलडोजर में दे देंगे ग्रेस। पहले ग्रेस भरते हैं। तो ये बुलडोजर का ऊपर का नज़ारा है, ये देखो यहाँ से ग्रेस देने की तैयारी हो रही है। तो ऊपर का व्यू कुछ इस तरह का रहा है। तो ये रेपाई रोड और बैठे हुआ हूँ मैं ऊपर, नीचे देने लग रहे हैं ग्रेस। यात्रा डोका लगा दूसरी तौर पर इसको थोड़ा साइड में कर लेते हैं पहले। बार बार खुल रहा है, बार बार यहाँ से खुल जा रहा है। तो देखेंगे अगर ये रुक जाएगा तो ये कपड़ा लगा दिया इधर, नहीं तो फिर नया लाएंगे, फिर करेंगे इसमें ग्रेसिंग। तो अभी 2 जगह हुई है ग्रेसिंग, अभी इसमें भी आधी हुई है, उसमें हो गई। तो देखते हैं लग जाएगा तो ये लगा रहे हैं, देखते हैं कि ये सक्सेस हो पाता है या नहीं हो पाता है। लगा तो दिया है कपड़े की मदद से अच्छे से। कौन है? तो इसकी चूड़ी अच्छे से नहीं आई है, तो देखते हैं इसको टूट के नए जुगाड़। तो नए लाएंगे अब जब भी ग्रेसिंग करेंगे। ये 4-5 साल से ज़्यादा पुराना है, जब ये अपना 735 में ग्रेस दिया करते थे जब गाय ये। तो अब करते हैं इसको वापस से ऊपर और जुगाड़ देखते हैं, अभी लग जाएगा तो, नहीं तो फिर इसको बुलडोजर को ऊपर रख देंगे, फिर नया लाकर फिर इसमें ग्रेसिंग करेंगे।